हेलो दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेदिक टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको खांसी के रोग के लिए कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग बताऊंगा। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले दोस्तों, त्रिभुवन कीर्ति रस, चंद्रमामृत रस और टंकन, इन सब की आप दो दो रति की मात्रा ले लीजिए। इसमें आप ताली शादी चूर्ण 1 ग्राम मिला लीजिए। दोस्तों, जो ये मिश्रण बन जाएगा, ये दिन में 2 से 3 बार शहद के साथ इसको चाटें। इसके सेवन से दोस्तों किसी भी तरह की कैसी भी खांसी हो, सूखी हो या गीली हो, दोनों ही में तुरंत आराम मिलता है। इसके बाद दोस्तों, जो दूसरा प्रयोग है उसमें कजली 100 ग्राम, शुद्ध गंधक 50 ग्राम, पिपली 150 ग्राम, हरड़ बड़ी 200 ग्राम, बहेड़ा 250 ग्राम, वासापत्र 300 ग्राम, भारंगी 350 ग्राम, मुलेठी 400 ग्राम और दोस्तों टंकन 100 ग्राम। इन सभी को आपस में अच्छी तरह से मिलाकर बबूल के काढ़े से या वासापत्र के रस की आप भावना देकर गोलियां बना लीजिए। 1-2 गोली दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी के साथ आप इसका सेवन करें। इसके सेवन से भी दोस्तों सभी प्रकार की जो खांसी के रोग है उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा। ये बहुत ही कारगर है, बहुत ही प्रभावशाली है। इसके बाद दोस्तों, जो तीसरा प्रयोग है उसमें दोस्तों बहेड़ा 200 ग्राम, मुलेठी 400 ग्राम, पिपली, काकड़ा सिंगी 200 ग्राम, दाडिम छिलका 200 ग्राम, शुद्ध टंकन 100 ग्राम, काली मिर्च 100 ग्राम और गुड़ 500 ग्राम। दोस्तों, इन सभी को आप अच्छी तरह से कूटकर इनकी गोलियां बना लीजिए। 1-2 गोली दिन में 2-3 बार चूसें। इसके सेवन से दोस्तों किसी भी तरह की सूखी या गीली खांसी हो उसमें तुरंत आराम होता है और ज़्यादा से ज़्यादा रोगी को लाभ होता है। इससे दोस्तों गला साफ हो जाता है और जो खांसी का रोग है उसमें तुरंत ही आराम होता है। इससे दोस्तों कफ पिघलकर बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों यह भी एक अच्छा प्रयोग है, बहुत ही प्रभावशाली है। आप इसका सेवन अवश्य करें। इसके बाद दोस्तों जो चौथा प्रयोग है वो बहुत ही साधारण है। इसमें दोस्तों हल्दी जो भुनी हुई हो वो 500 ग्राम, बहेड़ा 500 ग्राम और टंकन 100 ग्राम, इन सभी को आप अच्छी तरह से मिला लीजिए और शीशी में भर लीजिए। इसकी 1 ग्राम की मात्रा को आप शहद के साथ सुबह शाम चाटें। यह एक बहुत ही साधारण है दोस्तों, बहुत ही साधारण योग है और खांसी और दमा ये दोनों ही रोग में बहुत ही लाभदायक है। इससे दोस्तों आपको तुरंत ही आराम मिलता है। पहली ही जो मात्रा आप लोगे उसमें आपको तुरंत ही आराम मिलेगा। बहुत बहुत ही कारगर है, बहुत ही प्रभावशाली है दोस्तों। पांचवा जो प्रयोग है दोस्तों वो बता देता हूं। इसमें गुल बनसफा, गांजवा, मुलेठी, लिसरा, खत्मी, गिलोय और पिपली, इन सभी की आप 20-20 ग्राम को 20-20 ग्राम की आप मात्रा ले लीजिए और 4 लीटर पानी में आप इसको उबालें। जब ये दोस्तों 2 लीटर रह जाए तब इसे रख लीजिए। अब जो ये मिश्रण बन गया है, जो ये घोल बन गया है, इसको आप छानकर इसमें 2 किलो चीनी मिलाकर 1.5 तार की चाशनी बना लें और ठंडा होने पर इसमें अमृत धारा 5 मिलीलीटर मिलाकर इसको हिलाकर अच्छी तरह से मिलाकर रख लें। इसकी दोस्तों 2-2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार दें, जिसको भी ये समस्या है। ये दोस्तों सभी प्रकार की सूखी खांसी और दमा में अत्यंत ही लाभदायक है। दोस्तों ये बच्चों की जो कुकर खांसी होती है उसमें अत्यंत लाभदायक है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे आयुर्वेदिक प्रयोग है
जो खांसी के रोग में आप अपना सकते हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।